लोग सोच रहे हैं कि इसके ऊपर इतना जादू टोना करने के बाद में भी ये इतना कामयाब कैसे हो रहा है, मगर वो ये बात भूल रहे हैं कि मेरे ऊपर हाथ मेरी माँ का है। लोग सोच रहे हैं कि इसके ऊपर इतना जादू टोना करने के बाद में भी ये इतना कामयाब कैसे हो रहा है, मगर वो ये बात भूल रहे हैं कि मेरे ऊपर हाथ मेरी माँ का है।